हेलो फ्रेंड्स अगर आपको काली खांसी है और गले में खराश है तो आपने क्या करना है। 4-5 लौंग लेने, इसको तवे पर भूनकर इसका पाउडर बना ली और फिर आपने इसको रात को 1 चम्मच शहद के साथ 1 चम्मच शहद लेना है और उस पाउडर को आपने लौंग के चूर्ण में मिलाकर आपने ले लेना है। आपकी जो काली खांसी है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये देखो, हमने लौंग को शहद में मिक्स कर दिया। आप रात को सोने से पहले ले लें, आपकी खांसी, गले में खराश सब ठीक हो जाएगा। थैंक्स।